दोस्तों, मैं हूं चंद्रकांत यादव और आज हम बनाएंगे एक बंदर का कार्टून चित्र। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट करें। दोस्तों, बंदर एक स्तनधारी प्राणी है। इसके हाथ की हथेली एवं पैर के तलवे छोड़कर बाकी संपूर्ण शरीर घने बालों से ढकी है। बंदरों की कई प्रजातियां पेड़ों पर रहने वाली है। हालांकि ऐसी कई प्रजातियां भी हैं जो मुख्य रूप से जमीन पर रहती है, जैसे बबून। अधिकांश प्रजातियां मुख्यतः दिन के दौरान सक्रिय रहती है। बंदर को आमतौर पर बुद्धिमान माना जाता है, खासकर पुरानी दुनिया के बंदरों को। तो यह सुंदर सा चित्र बनकर तैयार है। नमस्कार, जय हिंद, जय श्री राम।